पहले तो अपना नाम बताइए। मेरा नाम भारती है। मेरा नाम शोभना है। एक ट्रक ड्राइवर रॉन्ग साइड से आ रहा है। गुड क्वेश्चन। ठीक है, ट्रैफिक पुलिस ने उसे देखा और फिर भी उसे कुछ नहीं कह रहा। एक ट्रक ड्राइवर रॉन्ग साइड आ रहा है, बिल्कुल रॉन्ग साइड आ रहा है, और ट्रैफिक पुलिस वहीं पे खड़ा है और उसे कुछ नहीं कह रहा। क्यों? जीजा होगा पता नहीं। उसे बोलने का मन नहीं होगा। नहीं। बोलने हो? या फिर ध्यान नहीं होगा, स्पीड बढ़ा दी हो, कुछ भी हो सकता है। नहीं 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 ओवरटेक कर दिया। नहीं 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 नहीं। नहीं पता। नहीं बता, आंसर तो नहीं बता। ट्रक ड्राइवर आ रहा था ना, ट्रक के साथ नहीं आ रहा था।